नमस्ते मित्रों, आज काफी दिनों के बाद मुझे ब्लॉग बनाने का मन कर रहा है। ये सुबह सबसे पहले उठने के बाद मैं थोड़ा सा पानी गर्म कर लेता हूँ। पानी को पीने के बाद मैं देखता हूँ कि आज की धूप काफी तेज थी, इसीलिए मैं छत पे थोड़ी देर धूप सेकने के लिए चला जाता हूँ। थोड़ी देर धूप सेकने के बाद मैं देखता हूँ पानी काफी ठंडा है, लेकिन उसके बावजूद भी मैं नहा धोकर रेडी हो जाता हूँ। तभी मम्मी मुझे बोलती है कि अपनी वॉशिंग मशीन खराब हो चुकी है। उसके बाद मैं मैकेनिक को कॉल करके घर पे बुला लेता हूँ। थोड़ी देर बाद मैकेनिक घर पे आ जाता है, जो कि हमारी वॉशिंग मशीन को चारों तरफ से खोल देता है। पूरे 2 घंटे तक देखने के बाद भी मैकेनिक को मशीन की कमी के बारे में पता ही नहीं चल रहा था, इसीलिए मैकेनिक हमको वापस अगले दिन आने के लिए बोलता है। उसके बाद मैं अपनी बुक्स उठाकर पढ़ने के लिए बैठ जाता हूँ, जो कि मेरे लिए बिल्कुल नया है। अगर आप इन टीचर को जानते हो तो इनका नाम कमेंट में जरूर बताना। इसके बाद मैं अपने सारे नोट्स बना लेता हूँ। शाम होते ही टहलने के लिए मैं अपनी छत पर चला जाता हूँ, जहाँ पर मुझे आसमान में 3-4 पतंगे दिखाई पड़ रही थी। पतंगों का असली मजा तो बचपन में आता था, ये तो कुछ भी नहीं है। इसीलिए मैं नीचे आकर अपना बचा हुआ काम भी पूरा कर लेता हूँ। सारा काम निपटाने के बाद अब भूख लग रही थी, इसलिए अब बारी थी खाना खाने की। इसलिए मैडम जी मुझे खाना लाकर देती हैं। फटाफट से खाना खाने के बाद मैं एक गिलास दूध भी पी लेता हूँ। खाना पीना निपटाने के बाद अब बारी थी सोने की, इसीलिए लाइट बंद करके मैं चला जाता हूँ सोने।